होम्योपैथी के बारे में तो हर एक आदमी जानता है कि बायोकेमिक अलग एक चिकित्सा पद्धति है, इसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पांडे, हमारे साहस होम्योपैथी चैनल में आपका स्वागत है। मैं आपको बायोकेमिक विधि द्वारा समस्याओं का समाधान बताने के लिए प्रस्तुत हो रहा हूँ। जो आज का जो टॉपिक है मेन कि बायोकेमिक नंबर के बारे में, एक से लेकर 28 नंबर तक का सीरीज में आपको बताने जा रहा हूँ। और 1 नंबर से लेकर 28 नंबर तक का, इससे पहले मैंने आपको बायोकेमिक के बारे में पूरा बताया था, वो वीडियो आप देख लीजिएगा। बायोकेमिक 12 प्रकार के बायोकेमिक होते हैं और बायोकेमिक में 12 बायोकेमिक को आपस में मिलाते हुए 4 बायोकेमिक को आपस में मिलाते हुए नंबर हमारे बनते हैं, उसी के बारे में बताने जा रहा हूँ आपको। चलिए शुरू करते हैं। कफ होने लगता है, बलगम आने लगता है, कफ होने लगता है, उसमें बायोकेमिक की 6 नंबर मेडिसिन है। बायोकेमिक नंबर 6 जो कफ एंड कोल्ड के लिए है, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कभी कफ ज़्यादा हो रहा हो या दिक्कत हो रही हो तो उसको गर्म पानी में डाल के लेंगे तो बहुत अच्छा लाभ मिलता है। और इसमें जो बायोकेमिक नंबर 6 में है, इसमें फेरमफॉस, कालीम्यूर, मैकफॉस और नेट्रम्यूर और साथ में नेट्रम सल्फ मेडिसिन मिक्स है इसमें। धन्यवाद, नमस्कार।